पार्थो कांजी बैच 98। मेरा 8-10 साल से पूरा नाक बंद था और खांसी भी हो रहा था, लेकिन बहुत सारे डॉक्टर, चेस्ट स्पेशलिस्ट, ईएनटी देखा है, लेकिन पूरा काम नहीं हो रहा था। लेकिन अभी 5 डेज प्रैक्टिस से अभी बहुत इम्प्रूव हो रहा है। नाक का तो 90% तो ब्लॉक जो था, पॉलिप पॉलिप था मेरा। लेकिन अभी 5-6 दिन से प्रैक्टिस से लगभग 90% क्लियर हो गया, और खांसी भी 90% चला गया।